मॉर्निंग गाइस, मैं राज। मैं आ चुका हूँ मेरे अपने चैनल पे पहला वॉइस ब्लॉगिंग पे। सो आप लोगों ने सपोर्ट करना है, लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है। सो कीप सपोर्ट मी। और फाइनली मैं आज जो दिन आ चुका है, बहुत ही खास दिन है। जैसे कि मैंने इसके पहले एक वीडियो छोड़ा था, हायाबुसा का ट्रेलर था, टीजर था आप बोल सकते हो उसको, जो कि हमारे ईस्टर्न जोन में सेकंड बाइक आने वाला है। और फर्स्ट बाइक एक कोलकाता में डिलीवर हो चुका है और आज हम लोग हैं कोलकाता में। हम लोग बाइक डिलीवरी होने का जो बात था आपका अराउंड 28 और 29 को हम लोग को डेट दिया गया था कि 28-29 तारीख करके आपकी बाइक जो है डिलीवरी होगी। एक्चुअल में वो मेरी बाइक नहीं है, वो बाइक जो है अपना प्यारा भैया सैफ भाई का है, जो कि हम लोग डिलीवरी लेने आए हैं। तो उनका कुछ प्रॉब्लम था, इसके वजह से हम लोगों को पहले भेज दिए कि तुम लोग चले जाओ जाके बाइक डिलीवरी ले लो। सो हम लोग यहाँ पर आए हुए हैं और कुछ प्रॉब्लम्स के वजह से, ट्रांसपोर्टिंग के प्रॉब्लम के वजह से जो है कि बाइक आने में थोड़ा सा डिले हो चुका है। और फाइनली कल रात को हम लोगों को खबर मिला है कि वो बाइक आज रात को आप लोग की आ रही है। सो मीन्स आज जो है आज डिलीवरी होने वाला है। सो कल रात में आ चुका, तो कल रात तो में हम लोग जा नहीं सकते हैं, तो अभी हम लोग जाएंगे। हम लोगों ने फ़ोन करके बता दिया कि भैया हम लोग को उसका वीडियो बनाना है, अनबॉक्सिंग वीडियो। सो आप उसको अनबॉक्स मत करिएगा। सो उन्होंने बताया कि आप आ जाओ, हम लोग रहेंगे आपके सामने ही अनबॉक्स करेंगे और सारा बाइक आपको दिखाएंगे। सो गाइज आप लोग बने रहिए। और हम लोग यहाँ से अब जाने वाले हैं। सो हम लोग को जाने में 1 घंटा का समय लगेगा। यहाँ से अराउंड 14 to 15 किलोमीटर्स है, राइट सो 14 से 15 किलोमीटर है। हाँ। सो सौरभ हमें मैप में गाइड करेगा और मैं बाइक चलाऊंगा, या हो सकता है सौरभ भी चला सकता है, मैं वीडियो बनाऊंगा। सो सौरभ मुझे लेके जाएगा आगुरपड़ा। और हम लोग अभी प्रेजेंट जो लोकेशन में, ये कराया रोड में भी ये इस जगह का नाम है। सो हम लोग यहाँ से जाने वाले हैं। सो अभी फ्रेश होने में हम लोग को 20 से 30 मिनट लगेगा। फ्रेश होने के बाद हम लोग यहाँ से डायरेक्ट शोरूम निकलेंगे। सो आप लोग गाइस बने रहना और बहुत जल्दी मैं आपको हायाबुसा का फुल वीडियो दिखाऊंगा। तो गाइस हम लोगों ने होटल चेकआउट कर लिया है और हम जा रहे हैं अभी शोरूम के तरफ। तो बारिश हो रही है, तो पता नहीं रोड पे वीडियो कर पाऊंगा कि नहीं कर पाऊंगा। और सौरभ बाइक चला रहा है, सौरभ मुझे पहुंचाएगा। तो आप लोग बने रहे बहुत जल्दी।
है कि बहुत ही आज बारिश हुआ, बारिश की वजह से गाड़ी अभी तक अनलोड नहीं हुआ है और ये हाइड्रा आके खड़ा है। सो अभी टाइम लगेगा गाड़ी को उतरने में, तो जैसे ही गाड़ी नीचे उतरता है मैं आपको दिखाऊंगा। ओके। सो फाइनली गाइज आप लोगों ने जैसे कि अभी देख लिया, जैसे कि आपका टाइम लैप्स था बूसा का और उसके साथ जो आपका था सिनेमैटिक्स था। तो आई होप आप लोग एंजॉय किए हो बहुत। बट और एक चीज़ जो खुशी की बात है, जो कि डिलीवरी हम लोग पहले लेने वाले थे, तो एक अच्छा खबर हो गया कि भैया को पॉसिबल हो गया कि भैया आ रहे हैं और वो कल मॉर्निंग में आके कल हम लोग के साथ बाइक डिलीवरी लेंगे। सो इट्स अ गुड न्यूज़। हाँ। सो फाइनली अब हम लोग का पास इसके बाद भी और एक सरप्राइज है, जो कि आप लोगों को मैं दिखाऊंगा बहुत ही जल्द। सो आप लोग बने रहना और मुझे सपोर्ट करते रहना, लाइक करते रहना, सब्सक्राइब करते रहना मेरे चैनल को। और फिलहाल अभी तो मैं जस्ट गाड़ी का जो सारा वीडियोस था सारा बना बना के एडिट वगैरह कर लिया। उसके बाद मैं आ चुका हूँ अपने होटल रूम पे। अब थोड़ा सा रेस्ट करना है और उससे ज़्यादा कुछ नहीं बोलना है, और यहीं पर मैं अपना फर्स्ट पार्ट बूसा का खत्म करता हूँ।